This time in Street MBA, I have a very, very interesting person. Nilesh, I've known for so many years. He has been doing business and insurance, and we have worked very closely together. One day I was sitting and discussing with him about his career and how did he go. And his story was so amazing, I thought I'd bring to you. Nilesh, when he was in class 10, his family suffered a hardship. And he had to earn some money to sustain his family. And he got down to doing survey on the street and collecting money for his surveys. Let's ask about his journey in that phase, and then let's see how this young boy develops into becoming such a leading insurance professional as a CEO of an insurance broking firm and doing huge amount of premium. So let's see this journey, let's see the learnings, and let's see what can we learn from Nilesh here. Nilesh, bhai, so such a pleasure having you here. Now, aap jab 10th mein the, तो पारिवारिक समस्या का आप शुरू किए काम, तो उस समय कैसा लगा आपको, कैसे नौकरी ढूंढने के चक्कर में या फिर कैसे आप किया और क्या कमा रहे थे और क्या उस दौरान क्या सीखे आप जिंदगी से और काम से? सर सीखा एक ही हूँ कि विदाउट हार्डशिप कुछ नहीं मिल सकता है। ओके। और जो खुद की हेल्प करता है उसकी दुनिया हेल्प करती है, उसकी भगवान हेल्प करता है। सो पहले से ये रहा कि जो भी करना है खुद के बलबूते पे करना है, किसी के भरोसे नहीं करना है। हेल्प सभी के लिए नहीं है पर किसी के भरोसे नहीं करना, वो शुरू से रहा। और भगवान ने जब जब समय आया और डायरेक्टली अच्छे लोगों के माध्यम से मुझे मदद की है, मुझे राह दिखाई है, और उसी का नतीजा है कि मैं यहाँ तक पहुंचा हूँ और आगे भी अच्छा काम करता रहा। सो व्हाट निलेश इज दैट इन टाइम्स ऑफ डिफिकल्टीज एंड एडवर्सिटीज हैव फेथ इन योरसेल्फ। इफ यू डोंट हैव बिलीव इन योरसेल्फ एंड यू डोंट ट्रस्ट योरसेल्फ देन यू कांट गो टू द नेक्स्ट लेवल। ही हैड इमेंस फेथ इन हिमसेल्फ। सो इवन एट द क्लास 10 student, he had to go on the street doing survey, finding out about different products, collecting documents, per survey getting 50 rupees, and in a month earning just about 1,000 rupees or so. That boy was fighting it out there. And then after some situation improved, he went to the next phase, joined the school again, and in his early college days, and he loved cricket. So he used to play cricket early morning, attend college, and then in evening sit in a Xerox center and till late midnight do work here so he could earn some money. So us time aapko kaisa lagta tha? Aapko lagta tha ki itna main mehnat kar raha hu, zindagi kharab hai, ya aapko maza aata tha ya? Nahi nahi, mujhe kyun nahi laga, mujhe kuch nahi laga, because kaisa hai us time mujhe cricket ka kit bag chahiye tha, hai na? So main nahi chahta tha ki main ghar walon ko paise mangu, and for that reason wo jo paisa aaya tha usse maine cricket ka mera kit bag liya. He had this hobby of cricket and he wanted to buy a kit bag. He didn't have it and he didn't want to ask money from his parents. So he worked late night, collected money, got his cricket bats, and that is how he was building. So if you look at one trait from very early on, Nilesh was not giving up on life. What he wanted, he was trying to find ways, become successful and do it well. And see his learning. He learned to do survey on the street. He understood customer expectations for different products. Early, that is one dot we should keep in mind. The second dot is his love for sports, his love for fighting it out, his love for trying to build his own ecosystem, his own infrastructure. I see a lot of youngsters give up. I didn't have the support system, I didn't have the infrastructure, so I couldn't make it big in life. And here was this young boy who was building his own infrastructure, even though he didn't have money on his own, and seeing that he could fulfill his dreams. उसके बाद आप फाइनेंशियल वर्ल्ड में आ गए निलेश भाई, नो तो और इंश्योरेंस में आ गए, तो ये कैसा ट्रांजिशन हुआ? मतलब बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। स्टोरी ऐसा कि जैसा 96 में कुछ ऐसा दौर आया कि जैसे मैंने आपको बताया कि जैका ग्रुप में एक फाइनेंस एनबीएफसी लेने का सोचा था या एनबीएफसी ने रजिस्टर्ड कर लिया था, और उनके लिए उनको एक कोई नजदीक का स्टाफ में का आदमी चाहिए था, कैशियर, सो जो भरोसा कर सके कैश के लिए। सो एज ए कैशियर का उधर पोस्ट निकली, मैंने एप्लीकेशन किया एंड आई गॉट दैट पोजीशन एज ए कैशियर ऑन डेटेड 1st of June 1996। सो जून 1996 से 2000 तक मैं कैशियर था। इन बिटवीन हमारे पास जो मैं जो ग्रुप से बिलोंग करता हूँ, दे आर हैविंग सो मेनी डीलरशिप, बट दैट टाइम दे आर हैविंग ओनली टाटा एंड हुंडई। सो हमारा जो बिजनेस है एक डेवलपमेंट ऑफिसर के माध्यम से होता था, थ्रू होता था, बट अभी और वो जो भी
पेमेंट्स वगैरह थे वो डायरेक्ट इनडायरेक्टली आते थे, सो उसका हिसाब मेरे पास होता था बिंग ए कैशियर। सो समाउ कब हिसाब करते करते मुझे ध्यान में आया कि काफी पैसा रोलिंग हो रहा है, सो मैंने मैनेजमेंट को बताया, एमडी को बताया कि सर ये रोलिंग हो रहा है, प्लीज उनसे बात कीजिए और ये पैसा हमारा काफी बड़ा अमाउंट है तो इसको देखिए कैसे रिकवर हो सकते हैं। इन बिटवीन फिर मुझे थॉट आया कि सर ये हम जो किसी थ्रू काम कर रहे हैं वो हम खुद क्यों नहीं कर सकते। एंड लकीली या फॉर्चुनेट थिंग बोलेंगे कि 2000 में IRDA ने कॉर्पोरेट इंट्रोड्यूस किया था, अर्ली टू दैट एजेंट इज ओनली एजेंट ऑफ इंश्योरेंस कंपनी। सो वो मैं सर ने बोला कि ठीक है तो जाके देख कुछ है क्या, तो मैं नेशनल इंश्योरेंस था, मेरे घर के बिल्कुल ऑन दी वे था, तो मैं नेशनल इंश्योरेंस में गया, पूरा जिसकी प्रोसेस है कैसा वो कॉर्पोरेट एजेंसी ले सकते हैं या कैसा काम कर सकते हैं तो वो समझ के लिया। देन लकीली वो एग्जाम भी क्लियर की और मैं एज ए चीफ इंश्योरेंस एग्जीक्यूटिव फॉर दैट जैका फाइनेंस लिमिटेड वो मुझे अपॉइंट किया। उसके बाद मैंने फॉर महाराष्ट्र के लिए नेशनल से लिया कॉर्पोरेट एजेंसी और छत्तीसगढ़ में जो उनका ग्रुप कंपनी न्यू इंडिया से लिया। फिर फरवरी 2002 तक मैं एज ए कॉर्पोरेट काम करते रहा, फिलहाल फिर इनहाउस ही काम करता रहा, इनहाउस नया बिजनेस, मैं और मेरा ऑफिस बॉय और एक और एक कलीग था और खुद ही रिन्यूअल के लिए जाता था खुद ही। फिर वो रिन्यूअल करते करते कॉन्फिडेंस आते गया, पहले 10 रिन्यूअल, फिर 25 रिन्यूअल, फिर 50 रिन्यूअल, ऐसे बढ़ते गए तो कॉन्फिडेंस डेवलप हो गया। रजिस्ट्री रजिस्टर का रोड लिखता था आज का प्रीमियम कितना हो गया, ये सब चालू किया। देन 2002 में ब्रोकिंग लॉन्च हुआ, सो फिर थोड़ा सा कहीं से इन्फॉर्मेशन मिला कि ब्रोकिंग कंसेप्ट है थोड़ा सा फ्यूचर के लिए अच्छा है। सो ये 2003 में प्रोसेस शुरू की फॉर दिस ब्रोकिंग लाइसेंस एंड 5th of July 2004 को मुझे लाइसेंस मिला। देन आफ्टर मैंने सारा ब्रोकिंग सेटअप रेडी किया फॉर दिस जैका इंश्योरेंस ब्रोकरेज प्राइवेट लिमिटेड। ही जॉइंड एज अ कैशियर इन एन NBFC एंड ही वाज हैंडलिंग मनी एंड देन ही सॉ अ बिजनेस मॉडल इन व्हिच दे वर डूइंग अ बिजनेस विद वन इंडिविजुअल एंड ही सेड वी आर रोटेटिंग सो मच कैश, व्हाई कांट वी डू इट ऑन आवर ओन। एंड ही वेंट एंड टोल्ड हिज प्रमोटर वी शुड डू दिस बिजनेस ऑन आवर ओन। हाउ मेनी ऑफ अस when in the organization we are in a hierarchy much below the promoter or the senior management, how many of us walk up and tell the senior management or the promoter we should do this business, it makes sense? He had that courage and conviction and the promoter liked his idea, said yes, go ahead, do it, it's up to you. So he goes, sets up, meets the insurance companies, figures out what to do and sets up first an agency with insurance companies. And obviously, because he sets it up, the promoter makes him the chief insurance executive for his firm. And then in the year 2001 and 2, the regulator allowed broking firms to come in India. And he said, why not broking? And then he again took the permission of his promoter, goes to the broking firm and sets up a broking firm in the year 2004. Just him, couple of people, he used to go on the streets, collect renewals, push business, just one or two people setting up broking firm. आज आपके पास कितने सारे लोग हैं और वो जर्नी कैसे रही? सर जर्नी तो बहुत टफ रही, बहुत टफ। अभी टोटल कितने लोग हैं पास? सर पुट टुगेदर अभी सारा स्टाफ 258 है। और कितना पॉलिसीज होंगे सब मिला के? 7,500 पॉलिसीज करते हैं पर मंथ। पर मंथ तो अबाउट हो गया 1,00,000 पॉलिसी साल के, अंदाजन। फ्रॉम टू पीपल 2004 2019 क्लोज टू 200 पीपल एंड अबाउट 100,000 पॉलिसीज from a couple of policies. Let's hear this journey. ये कैसे आपने बनाया दो पॉलिसी से 1,00,000 पॉलिसी तक, दो लोग से 200 लोग तक? How did you do this journey? सर ये तो वैसा जैसे काम बढ़ते गया, काम का लोड बढ़ते गया, तो मैंने सोचा अगर रिस्ट्रिक्टेड टू मैं एक इंडिविजुअल रहा तो मैं ग्रो नहीं कर पाऊंगा। सो देन धीरे धीरे मैंने सबसे पहले एक बैकएंड जो है टेली सेल्स, थोड़ा टेली कॉलर जब था रजिस्टर से नंबर लिख के कॉलिंग करना, तो 2 से शुरू किया, फिर 5 बढ़ाया, फिर 10 बढ़ाया। उसके बाद में सेल्स जो टीम है फील्ड पर जाके वो टीम को ट्रेनिंग दी, जो मैंने किया जिसमें मुझे सक्सेस मिला वो मैंने उनको सिखाया, उनको बताया, सो दैट वो भी काम करना शुरू कर दिए। और दी गुड थिंग इज सर कि अभी जो 257 में कोई भी डोमेन से नहीं, सब फ्रेशर्स थे और सब अभी बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। उसके बाद सर जैसा मैं मोस्टली अगर बोलना चाहूंगा सबके सामने कि मैं जिनको मानता हूँ या जिसको फॉलो करता हूँ मेरे सामने खड़े। सर ने 2010 में जब चीफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफिसर थे शायद, आई थिंक सो मुझे याद नहीं आ रहा है, 2010 में सन एंड सैंड ने मुझे पहला अवार्ड दिया था और जो अवार्ड का जर्नी शुरू हुआ वो अभी तक है। सो मैं बजाज को वैसे ही फॉलो करता हूँ
और अगर आप मेरे बजाज मेरे ऑफिस में आएंगे तो यू विल फील कि बजाज का ऑफिस है कि जैका इंश्योरेंस ब्रोकरेज प्राइवेट लिमिटेड का ऑफिस है. लुक एंड फील पूरा वैसे ही आता है, एटमोसफियर भी वैसे ही आता है. तो वो जो ट्रेनिंग्स में खुद भी आपके वेरियस जो ट्रेनिंग्स होते थे पूना में या और कोई लोकेशन में जो मैं ट्रेनिंग्स अटेंड किया हूँ, तो वहाँ वही सेम जो मैं सीखा हूँ मेरे टीम को सिखाया हूँ. और धीरे धीरे वर्टिकल सिस्टम डेवलप किया, तो सेल्स वर्टिकल, देन टेली सेल्स वर्टिकल, देन पहले ऑफलाइन था, देन नाउ इट इज टोटली ऑनलाइन. सो एक ECRM क्लाउड बेस कॉल सेंटर भी सेटअप है जहाँ 70 लोग काम करते हैं, फील्ड पे एक 90 लोग काम करते हैं. और देन अभी रिसेंटली हम लोग मतलब बाय अप्रैल वी आर गोइंग ऑनलाइन, मतलब jaikabima.com हम लोग पोर्टल लेके आ रहे हैं एंड मोबाइल एप्लीकेशन ला रहे हैं. और एक इंपॉर्टेंट चीज जो बजाज से सीखी जिसे मुझे बहुत हेल्प मिला, दैट इज NPS नेट प्रमोटर स्कोर. मेरा मालदीव में आई वाज शॉक्ड कि मेरा -2 आया, तो मैंने जो सर थे उनको मैंने रिक्वेस्ट की थी, सर -2 आया मेरे को थोड़ा सा उसका हिसाब बताइए, बट समहाउ थोड़ा सा एरर था उसमें, दैट इज द रीजन -2 आया था, बट वो -2 नहीं था. बट मुझे वो कंसेप्ट अच्छा लगा, वो कंसेप्ट मैंने इम्प्लीमेंट किया मेरे यहाँ पर और उससे मुझे बहुत हेल्प मिला. सो है कि जहाँ पे मैं जाता हूँ इंश्योरेंस कंपनी में या आपके यहाँ आता हूँ तो मैं वो बिल्कुल फॉलो करता हूँ, और वो फॉलो करने के बाद उसको बैठ के सोचता हूँ कि इसको अगर अपने यहाँ इम्प्लीमेंट किया जाए तो क्या रिजल्ट आएगा. दैट इज द रीजन कि जो इम्प्लीमेंट किया उसे रिजल्ट अच्छा ही आ रहा है. नाउ ही इज ऑनलाइन, ही हैज गॉट क्लाउड बेस्ड सर्विसेज, ही हैज गॉट पीपल ऑन द फील्ड. द सेम बॉय हु वाज स्ट्रगलिंग व्हेन ही वाज इन क्लास 10 और वर्किंग हार्ड टू बाय अ किट is setting up an empire and making one of the largest booking force in India. Now, what were the learnings that we have from his conversation? First is, he said that whatever I knew, I taught people whom I recruited. How many of us do this? Dispassionately teach whatever we know to people, you know, who join us. Most of us are scared. What will happen if he knows more than me? What will happen if I lose my seat? Do we really go all out in teaching youngsters that this is my knowledge, learn it. While you learn this knowledge, I go and acquire some more. And that's what he did. He went to insurance companies, went to conventions, picked up interesting stuff about new learnings. He picked up NPS scores, how to look for his customers. He picked up cloud-based systems. He picked up telecalling. He picked up huge set of knowledge which didn't have. After he picked it up, again taught youngsters the same that he has picked up. A continuous thirst of learning, a continuous student of life, picking up subject, teaching the next rung, moving ahead. That is how you build an empire. That's how, irrespective of what difficulty you face in life, the resilience, the pleasure of working, the faith in yourself, the determination makes you Nilesh. Yes, Nilesh bhai, such an honor and pleasure meeting you. Me too, always a pleasure. Thank you very much. Thank you.